ओम नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा सहाय। जय गुरुजी। जय श्री राम। रामायण अयोध्या कांड 11वां सर्ग। जगता सारी रात रहा आनंद मनाता, निद्रित दीन से तभी नहीं अब बोला जाता। हुआ निमीलित नयन देख कर तुझको आता, कहती हूँ मैं तुझे इसे जो है मन भाता। यह देखना चाहे राम को कहिए जाकर, मेरा यह आदेश उसको कहना सुनाकर। यथा संभव तत्काल मिले वह इसको आकर, सुमंत्र मति निधान अभी तुम जाओ धाकर। सुनकर यह आदेश कहा उसने, हे रानी कैसे दूँ संदेश बिना सुन भूप की वाणी। भूपति दे आदेश यही है रीति पुरानी। यह सुन सोचन लगी वह सिर पर धरकर पानी। किंचित हृदय थाम भूप ने कहा जाइए, सचिव सुनिपुण सुजान राम को जासंग लाइए। है आवश्यक काम देर न आप लगाइए, अब कर वाद विवाद बात न बहुत बढ़ाइए। पाकर वह आदेश चला जो भूप भवन से, जैसे सहित सुगंधी निसरे समीर सुमन से। समझा वह अभिषेक काम है विकसित मन से, रुका द्वार पर जा घिरा था जो जन घन से। लगी हुई थी भीड़ वहां पर नागर दल की, होती ऊंची ध्वनि जनों के रव कल कल की। मंत्री रथ को रोक बनी बहुत सज्जन बल की, पूछते उससे सब बात अभिषेक विमल की। मृदु मधुर मधुर संलाप सहित वे तुष्ट बनाते, उसने मिष्ट मिलाप संग जन सभी रिझाए। अति शीघ्र वह बड़ा यान का वेग बढ़ाए, राजभवन से गया रहा जो बहुत सुहाए। उसने देखा भवन सूर्य सम चमचमाता, सोहे ज्यों कैलाश मेरु सम शोभा पाता। मणि हीरो से जड़ा मनोहर जनमन भाता, मणि मूंगे मय द्वार सहित था बहुत सुहाता। उसके तोरण सभी रजत युक्त थे सुवर्ण के, चित्रित चित्र विचित्र चमकते चारु वर्ण के। रत्न झालरे सजे लिए रंग चित्त हरण के, सुवर्ण पुतलियां शुचि सह उपकरण भरण के। चित्रित चारु किवार दृढ़ थे बहुत सुहाते, उनमें हीरे जड़े रत्न महाजग मगाते। छत कोठरी भीत सब थे मन को लुभाते, कोट कंगूरे कलश कंचन के चमचमाते। महल में महादैलान सजा था बहुत मनोहर, सुमणि मोती की थी झूलती झालरे सुख कर। उसमें थे उपकरण बहुमोल सभी वर्तर, सर्व सुंदर था वह ललित लीला का आकर। सज्जित सुखासन थे सहित शुभ रंग निराला, आंगन उसका बहुत बड़ा था शोभा वाला। शुचि चंदोए तने लटकती मोती माला, सुंदर बिछे बिछान बनी थी शोभाशाला। पुष्प वाटिका वहां थी अति रमणीय भारी, करती सुरभि पसार खिली कुसुमों की क्यारी। बेलें पुष्प सपत्र झूलती लगती प्यारी, देव उद्यान समान दिव्य थी वह फुलवारी। केतकी केवड़ा की मोतियां महक वहां पर, बहता सुगंधित स्रोत चंबेली का जहां पर। पुष्प वासना सहित वहां जल चलता सरसर, रम्य बने थे बहुत लता मंडप शोभा घर। हरित सुकोमल घास खेत में बिछा बिछाया, पत्रित पुष्पित पेड़ देते सुशीतल छाया। विविध वर्ण के फूल रखते स्वरूप सवाया, नाना रचना साथ गया था बहुत सजाया। चहकती चिड़िया चपल वहां बहु रंग बिरंगी, कोयल हंस मयूर मधुर शुक सारस संगी। मैना क्रोंच कपोत पक्षी सुर रस के अंगी, उड़ फिर करते रमन बोल ही बोलियां चंगी। था जलाशय पूर्ण वहां शुचि नीले जल से, लहरें लेता ललित पवन की चाल चपल से। मछली गण बहुभांति रहा उछल पछल से, अलीदल करता रमण कमल कलि कुंज विमल से। धूप रहा था बहुत महक वहां गुरु अगर का, कस्तूरी की सुगंधी सहित लोहबान तगर का। अद्भुत था सामान वहां सब देश नगर का, मूर्तिमय था मान गौरव यश कुल सगर का। वहां सेवक सब थे शुचि सजे कुशल कर्म में, सुंदर सबल सुडोल निपुण तर विनय धर्म में। भद्र सुकर्मी सुशील चतुर वह बर बात मर्म में। राम भक्त अनुरुक्त पगे थे प्रेम परम में, रथ से उसने उतर भवन में पैर बढ़ाया। नथो सेवक संग ने उसको सिर झुकाया, सस्मित मिलता उन्हें वह उस भाग में आया, जहाँ राजते राम लिए बल तेज सवाया। दूत को बोला वह प्रिय तुरंत ही जाना, है आया सुमंत्र सिया पति को बतलाना।
अति आवश्यक काम उसे है आप बताना, उनका ले आदेश अभी फिर मुझ पे आना। प्रतिहारी ने यह राम को जाय सुनाया, पितरी सारथी समझ उन्होंने उसे बुलाया। सचिव ने जा समीप मस्तक उनको नवाया, जय जय नाद अलाप राम यश उसने गाया। उदय काल का यथा रवि सजे उद्याचल पर, सर्व कला के साथ सोहे शशि सिंधु जल पर। राम शोभते तथा आसन सुवर्ण अमल पर, झलमल करता तेज था उसके मुख कमल पर। लिए सुतिलक सुंदर लाल चंदन का, शशि सम शोभता विशाल भाल राम का। लंबे कोमल चिकने काले घुंघराले केशों पर था विराजता मुकुट अभिराम का। दामिनी सी दमकती मंद मंद हंसी लिए, अरुण वर्ण था शुगल अधर श्याम का। कुंडलों की लहक से मणियों की चहक से, माला की महक से शोभे तन सुनाम का। शुचि रस भरे प्रफुल्ल दो नयन कमल, लाल नीली डोरियों से सज्जित सुहाते थे। शुक नाक सम लंबी नासिका की दोनों ओर, सेब से कपोल गोल लाल शोभा पाते थे। कलश समान सुंदर मस्तक के नीचे दो, अरुण कर्ण तरुण के अति लुभाते थे। मोतिये की कली सम दाड़िम के दानों से जड़े हुए दशन चिट्टे चमचमाते थे। गेंडे की पीठ सम छाती शुभ विशाल चौड़ी, दोनों पार्श्व पुट समरूप अति भाते थे। वृषभ स्कंद सम कंधे अति बलिष्ठ दोनों, दीर्घ भुज दंड साथ कर बिलसाते थे। केसरी की कटी के सदृश कटी नीचे दोनों, कदली स्तंभ जंघा सह पैर रमाते थे। महामोहक मूर्ति के मधुर सुडोल अंग, कर्ता का कला कौशल काम दिखलाते थे। दर्शन कर अद्भुत दिव्य देव देह के दूत बोला, देव जी को देखना चाहते हैं। देव देवी दोनों मिले अभी राज मंदिर में, यात्रा के मानो वे मनोरथ मनाते हैं। दास की अरदास है चले अभी देव प्रिय, सुने जो भी आदेश माता पिता सुनाते हैं। यह सुन उठे राम तत्काल आसन से, यह समझ राजा रानी मुझे बुलाते हैं। 12वां सर्ग। वेश विभूषा सहित शुचि श्री शोभा शुभ धाम, सहस्मित स्नेह सरस से बोले सीताराम। मध्यमा माँ के महल में श्री पिता महाराज मध्यमा महा के महल में श्री पिता महाराज मिलना चाहते हैं अब मुझे काम से आज। सुमंत्र स्नेही सुचतुर सचिव नीति भंडार, लाया है श्री भूप का यही शुभ समाचार। जाता हूँ मैं तो शुभे पितृ दर्शन मंदार, आऊंगा पीछे अभी समझ मर्म सब सार। उत्सव यात्रा की वहां होगी प्रायः बात, सभी सुनाऊंगा तुझे होकर हर्षित गात। प्राण प्रिय पावन सब सुव्रत पालन नीन, रहना मन तन कर्म से बनी सुशांत अधीन। स्नेह सने सुर शब्द सुन होकर पुलकित अंग, चलती वह पति चाल से चली द्वार तक संग। मिलकर चित्रा चंद्र ज्यो सुरतरु कुसुमित बेल, सिया सिर राम स्कंध त्यों शोभे कर मधुमेल। शची शक्र स्व सदन से निसर फिरे स्वच्छंद, निसरन उनका था तथा शांत गंभीर अमंद। ज्यों सुरवन में सुरसुरी सुख से करे विहार, आंगन में से था तथा सिया राम संचार। पुष्पित निज उद्यान में शोभे सीता साथ, कमल कुंज पर सप्रभा ज्यों हो रजनी नाथ। कुसुमित दोनों ओर से पथ से जाते राम, राजहंस की जोड़ ज्यों लगे बहुत अभिराम। चलते धीमी चाल से मन में भरे उमंग, राम जानकी शोभते यथा युगल सारंग। राम सिया श्री से मिले करते थे प्रकाश, रवि ज्योति से यथा मिला शोभे शुभ कैलाश। विकसित जन्मुख कमल पर स्मित सुकरण प्रसार, पूर्ण शशि सम अति प्रिय लगे राम सुखकार। सेवक वर्ग विनीत से लेते बहु प्रणाम, गए ड्योढ़ियां लांघते सभी पूर्ण काम। जा बाहर के द्वार पर सहित मधुर मुस्कान, स्नेह सीता से विदा हुए भरता गुणवान। रथ सुवर्ण उनका चला ज्यों हो भानु विमान, सिया रही तब शोभती संध्या शुभा समान। पुष्ट सुंदर चाल वाले अश्व थे रथ में जुड़े, सभी सदेश सुशील थे पर छेड़ से जाते उड़े। अल्प सा संकेत समझे जभी चाहो हो खड़े, विषम दुर्गम लांघते पथ कभी अटक नहीं अड़े। जगमगाते बैठ रथ में सियापति थे जा रहे, बैठ पीछे वीर लक्ष्मण थे चवर डुला रहे। आगे पीछे संग सैनिक हुए सज्जित आ रहे, अश्व हस्ती सवार सुंदर साथ शोभा पा रहे। झनझनाती रथ ध्वनि सुन नगर जन आए वहां, करने दर्शन रघुपति के यान जाता था जहां। कहते मोहक शुभ दर्शन सर्व दिन मिलते कहाँ, ज्ञान नीति शक्ति देहधर राम आता है यहाँ। न्याय शांति स्वरूप होगा राज राजा राम का, सब में सम होगा शासन धर्म से गुण धाम का। बढ़ेगा धन धान जन से
भाग नगरो गाम का। जाति ज्योति ज्वलंत उज्जवल हो तेजले श्याम का। सब जनों में मेल होगा एकता के तार से। परस्पर हित कर्म होंगे धर्म से उपकार से। लोक उन्नत सर्व होंगे ज्ञान विद्या विचार से। गृह के संबंध सुंदर होंगे विनय प्यार से। दुष्कर्म दुर्गुण पाप ताप देश में होंगे नहीं। चोर डाकू दस्यु दंभी दिखेंगे ना जन कहीं। आदि व्याधि उपाधि इति मिलेगी कहीं ना रही। रिद्धि सिद्धि हो श्री शोभा राम होवे भी वही। चहुं ओर से यो कहते जन दल थे पिले पड़े। थे सज धज रूप रंग में परस्पर ही बड़े चढ़े। वेशभूषा भव्य भारी लिए भूषण भी जड़े। नगर तोरण द्वार घर सब मणि रत्नों में थे मड़े। सभी हाटे सज रही थी मुक्ता माला हार से। पुष्प तोरण पुष्प मंडल शोभे अति विस्तार से। ध्वज झंडे झूलते थे राजपथ घर द्वार से। सुंदरता थी आ उतरी शुचि रूप अवतार से। जाते जिस पथ से राघव उधर आते जन मिले। पूर्णा को लहरे लेता जैसे सिंधु जल हिए। हर्ष के उत्कर्ष से सभी कमलगण सम थे खिले। वर्षा के नदपूर सम थे वेग से आते ठेले। जन सागर उमड़ रहा था एक मन तन काज हो। उसे लांगता वह वर रथ दिखा जो जहाज हो। रजत रूपी निकल घन से यथा रजनी राज हो। राजता था जन जगत ज्यो तारागण का समाज हो। नारी नर से लद रहे थे भवन हाट अटारियां। थी कुसुमुत बेलो सम सब सुनम्र छते भारियां। थे शोभित नारी नर अभी सभी जैसे कुसुम की आरियां। लेते राम प्रेम में मन हर्ष गहरी तारियां। राजपथ की ओर दोनों भित्ति मानव थी बनी। वेशभूषा से सजे जो कुसुम बेले हो घनी। राम मुख पर पड़ते हुई एक सब आंखें तनी। गगन तक में गूंजती थी राम की जय जय धुनी। मुख कमल पर नयन अलीदल शुचि करते किलोल थे। सर्व जनमन राम सर में रमते हंस अनमोल थे। मधुर मूर्ति एक मन जन निरखते अनडोल थे। प्रेम भक्ति स्नेह समाधान उनके सब अतोल थे। तथा भावुक जनों में से राम रथ था जा रहा। उसके पीछे जन सागर चला लहरे खा रहा। राम रथ रत्नों में बिंबित था सूर्य समा रहा। रवि वेश उतार कर उस सर शुचि में नहा रहा। मुकुट हीरो की रश्मि रवि रश्मियों से छटी। हो सुनहले रूप में सुर सहित सरित नहरों में बटी। देव दर्शन को समझो सुरों की सड़कें पटी। हार भूषण रत्न चमचम राम तन में थी घटी। रूप राशि अतुल्य में सब थे जन चित एक हो। वे भूल भेद तू मैं के तदाकार अनेक हो। भाव प्रीति हर्ष भक्ति में लय थे एक मेक हो। राम बसते थे जनों में एक निश्चल टेक हो। पितरी गृह द्वार ओट में वे जन का निहारते। गए शशि जो अस्ताचल से कला सब संहारते। रुके जन जो सिंधु तट पर रुखे ठाठे मारते। राम यश गाते रहे सब धन्य धन्य पुकारते। तीन र्योडी गए रथ से उतर फिर पैदल चले। निरखते सुदृश्य सुंदर बेल तरु फूले फले। राम राजे अंतःपुर में उतरा हो भानु तले। उनको देते थे आदर भृत्य भद्र शुचि भले। पिता मात समीप जाकर नमस्कार उसने किया। उन्हें देख उदास बैठे हिल गया उसका हैया। हर्षहीन में वे थे दोनों ज्योति रहित यथा दिया। दशा देख अभूतपूर्व राम का तड़पा जिया। परम प्रेमी था प्रिय सुत छूता पितरी चरण को। पड़ा चुप निहारता पिता पुत्र अनुपम वर्ण को। करता अश्रुपात बोला राम उसमन हरण को। बोल सका ना कुछ अधिक वह यथा जन हो मरण हो। दुखद दारुण दृश्य देखा राम ने भूपाल का। उसके मृदु दिल को लगा वह स्पर्श विषम व्याल का। हिला वह सिर पैर तक ज्यों पत्ता ताल तमाल का। पीत पीपल पानवत तो हुआ वर्ण विशाल का। भूप लेते सांस लंबे दुखिया बहुते हो रहे। टपकते थे अश्रु टप टप हाँफते थे रो रहे। मूर्छा में आते फिर चेतन ना थे खो रहे। हक्के बक्के होके राघव सोचते ही तो रहे। विनय से होकर नम्र राम बोले मात को। होता अतुल हर्ष पहले मुझे देख सुतात को। आज क्या है कष्ट पीड़ा मृदु इनके गात को। यदि दोष अपराध हो मम तो कहो उस बात को। कुपित हो मम दोष से यदि इन्हें आप मनाइए। दोष सब अपराध मेरे क्षमा देवी कराइए। विनय अनुनय अभी करके सुखी शांत बनाइए। अपने कौशल से माता इनको अब हर्षाइए। 13वां सर्ग। करे जो यो उत्पात पद पर तस पतन हो। करके आत्मघात फिर वह गिरता रहे। एक पाप कर पाप होते हैं रुकते नहीं। पापी जन तो आप पानीवत नीचे चले। हिम जल तज निज स्थान नीचा चल खारा बने। व्यक्ति तथा महान गिरकर नीचे बने बुरा।
होता है विनिपात सत्य धर्म को लोप कर, होते घात विघात मिथ्या द्रोह द्वेष से, अपना तजकर स्थान जन शोभा पाता नहीं, दंत केश नख जान गिर कर जो सोहे नहीं। पारिवारिक तज प्रेम रानी तो गिरती गई, न्याय नीति शुभ नेम सत्य धर्म उसने तजे, लोक लाज को छोड़ छल कपट द्रोह चाल में, पड़ी मर्यादा तोड़ प्रेम भावना भूल कर, बोली तब वह झूठ भूप कुपित रोगी नहीं, नहीं रहा है रूठ पर तुझसे है डर रहा, इसके मन में बात है तो कहने को तुझे, तुझसे डर करता चुप है कहता कुछ नहीं, अप्रिय कथन कला प्यारे से कैसे करे, इससे तेरा बाप दुखित दीन उदास है, तरुण पुत्र बलवान यदि कहना माने नहीं, होगा मम अपमान यही सोच है रो रहा, प्रिय पुत्र पर राम मेरी सम्मति सुन भली, रख ले कुल का नाम पालन कर पितरी वचन, यदि लेवे तू मान जो मैंने इससे सुना, तुझसे कहूँ बखान सत्य सत्य मैं आदि से, सत्य धर्म को लोभ उसने ऐसा छल रचा, भीतर अपना गोप परम कुपथ पर वह पड़ी, कैकई की सुनकर बानी राघव की काया कंपानी, बोले वे अति पीड़ित होते, मेरे काज पिता है रोते, हनन हुआ है मैं यह सुन पाते, मुझसे भूपति हैं भय खाते, हतभागी का है धिक जीना, जो हो पितृ प्रेम से हीना, उचित नहीं यह वचन सुनाना, कब कथन मैंने नहीं माना, भूप कहे तो मैं विष प्याला पीऊं तुरंत करूं नहीं टाला, अग्नि में कूद कर जल जाऊं देह लता को भस्म बनाऊं, जल में डूब मरूं मैं माता, यदि चाहे तू वह ममताता, भूप पिता है मेरे स्वामी, मैं उनका अनुचर अनुगामी, करूँ अवश्य यथा वे चाहे, वह भी बात जो तू बताए, भंग वचन मैं नहीं बनाता, प्रण कथन हूँ सर्व निभाता, यह सुनकर रानी फिर बोली, वचन विषम ज्यों विषुत गोली, राघव सुनिए एक कहानी, आप बीती रहस्य बतानी, समर हुआ देवासुर भारा, उसमें लड़ा मिल राजा तुम्हारा, दल बल से असुरों पर जाता, वहता सिंह समान सुहाता, असुर दलों को मार भगाता, विद गिरा मूर्छित दुख पाता, तब रथ मैंने आप चलाया, अश्व चाल का वेग बढ़ाया, बहुत विधि से रथ को घुमाया, आसुर घेरा काट दिखाया, असुर हस्त से भूप बचाया, वैरी अरि कोई पास ना आया, स्वस्थ होकर राजा बोले, मुंह मांगे रानी वर दोले, वे वर मैंने अब है पाए, भरत भूप बन काम चलाए, 14 वर्ष बना वनवासी, दंडक वन में हो तू प्रवासी, यदि चाहे तू बाप रिझाना, सत्यवादी सुकर्मी बनाना, तो मम कहना मन में लाओ, सीधे दंडक वन को जाओ, वलकल चीर ले मृग छाला, जटायुत रूप कर मुनि वाला, रात दिवस तुम रहो वनों में, हिंस्र पशुयुत घोर घनों में, सामग्री अभिषेक की सारी, होती सुविधि जिससे तुम्हारी, भरत अभिषेक उससे होवे, राजा बन वह सुख से सोवे, भूप मुख में वचन है आते, हो भयभीत नहीं कह पाते, दुविधा से तुम उसे उभारो, सच्चा करो संकट से तारो, वज्राघात सी पीड़ा देने, वचन बाण वेदक बहु पहने, सुनकर राम नहीं घबराए, यति किंचित भी नहीं दुलाए, धीर रहे अविचल तो ऐसे, मेरु शखर बिजली से जैसे, सिंधु सम गंभीर होते हो ही, शांत भाव से बोले सो ही, बहुत अच्छा मैं हूं अब जाता, बसकर वन में वचन निभाता, वहां रहूंगा सब दिन रातें, पर सताती है मुझे बातें, मुझे पिता क्यों नहीं बताते, वन आज्ञा वे नहीं सुनाते, यथा पूर्व न प्रेम दिखाते, पुत्र न कहकर कंठ लगाते, भरत अभिषेक करो हर्षाते, क्यों नहीं मुझे कह करवाते, तन धन आदि जो वस्तु मेरी है, सब भरत चरण पर ढेरी, भरत है मेरे बंधु प्यारे, उन पर प्राण जाए भी वारे, राज काज नहीं वस्तु ऐसी, जिससे हो विपदा इस जैसी, देवी पिता को तुम समझाओ, दूत भेज भरत को बुलाओ, राज्य करे प्रिय मम भ्राता, हो प्रसन्न पिता श्री माता, पितृवचन सब बिना विचारे, यथा आपने अभी उचारे, मान लिए मैंने सब वेही, पितृभक्त रहे भरत स्नेही, राम वचन सुन बहुत हर्षाई, उसकी मुख मांगी फल लाई, वन गमन की करती तैयारी, बोली भय रच माया भारी, राम अभी तुम वन को जाओ, अल्प देर भी नहीं लगाओ, इस नगर में तुम्हारे होते, निरंतर रहेंगे पिता तब रोते, नगर से जब तक तू ना जाए, खाए पिए ना वह ना नहाए, जरा जरित का जीना चाहो तो तुरंत तुम वन को जाओ, यदि मरा भूपति निराहारी, होगा तू पितरी हत्याकारी,
गुरु जन से होकर अति शापी, पतित बनेगा जग में पापी। वह वचन पर हट से खड़ा है, लज्जावश चुपचाप पड़ा है। ना बोले तभी दुख ना मानो, इसकी भी चिंता पहचानो। बोले रघुपति धैर्य धारे, धन संपत है मुझे न प्यारे। वस्तु जगत में नहीं दिखाए, जो लुभाए मुझको गिराए। पितृप्रिय कार्य करने को, मैं उद्यत हूँ भी मरने को। भूप नहीं तो तुम कहती हो, स्वामिनी मम बनी रहती हो। तब कथन से मुझे बन जाना, 14 वर्ष तक है ही निभाना। मिल माता से आशीष लेके, धैर्य श्वासन उनको देके। देखूंगा शुभा सती सीता, पत्नी प्रिय सहचरी विनीता। हो विदा मैं वन को चलूंगा, तेरे संशय दूर करूंगा। करियो करम देवी तुम सोही, देना सुशिक्षा भाई को ही। पितृ सेवा धर्म को पाले, धर्म सनातन यही निभाले। होता है जन जग में कोई, वज्र पड़े पर हिले न जोही। विपदा घोर घटा बन आवे, उसको तो भी डुला न पावे। व्रत सत्य में जो जन पूरे, प्रण पालन में पक्के शूरे। ऐसे धीर जन के सहारे, धरती सहती कुभार भारे। 14वां सर्ग। सुत की बातें सुन सभी, शोका तुर भूपाल। हा हा करके रो पड़े, सके न मन संभाल। नयन उनके झरने बन, झरझर झरते नीर। पीला दुर्बल हो गया उनका सकल शरीर। वाक शक्ति के लोभ से सके न शब्द निकाल। अचेत मूर्छा में पड़े, दिखे बहुत निढाल। दोकर जोड़े नम्रतन, राम विनय की ठोर। परिक्रमा कर बाप की, चले कौशल्या और। कैकई को वंद कर, राज चिन्ह सब त्याग। माता दर्शन को चले, रथ त्याग महाभाग। उनके पीछे चल पड़ा, लक्ष्मण बल गुणवान। सच्चा सुहृद बंधु सखा, निर्भय पुरुष निधान। आंखें दोनों कोप से किए लाल सी लाल। निश्चय कर बनवास का, चला सिकोड़े भाल। अभी सिंचन उपकरण की, परिक्रमा कर आप। बड़े बंधु का वह बलि, बना संगी निष्पाप। शरत ऋतु में यथा शशि, देता शीतल भास। तथा सोम सुभास रहे, राघव सुगुण निवास। दिखे नहीं उदास वे, कुछ भी तो उस काल। वीतराग मुनि मुक्तवत थे, सम शांत दयाल। वीतराग मुनि मुक्तवत थे, सम शांत दयाल। शिशिर समय में सा भानु, ज्यो तजता नहीं सुतेज। रघुपति तथा नहीं हुए, कुछ भी तभी निस्तेज। विलसित विद्युत रेख सा, प्रभा मधुर मुस्कान। हर्ष रहा मुख राम पर, शशि कला के समान। निज जन से होते विदा, मित्र न समझे भेद। हल्का भी झलका नहीं उनके मुख पर खेद। गए बहुत गंभीर हो, निज जननी के पास। शोभित उत्सव हर्ष से, था तस सदन निवास। तीनों ड्योढ़ी लांघते, गए जहाँ थी मात। नारायण को पूजती रही सर्व थी रात। रेशमी कपड़े पहन कर करती थी तब होम। हर्षित हुई सुत को निरख, सिंधु देख ज्यों सोम। धेनु आता देख कर, ज्यों बछड़ा नवजात। दौड़े मिली त्यों राम को, जननी पुलकित गात। गले लगाकर पुत्र को, उसका मस्तक चूम। बोली आशीष बहुत दे, पुत्र प्रेम में झूम। हो राजा प्रताप घर, रिद्धि सिद्धि के साथ। सत्य धर्म गुण न्याय से, बंतु पृथ्वीनाथ। यौव राज्याभिषेक से, पद देता है आज। तुझको सुधर्मी तब पिता, शुभ कर्मी महाराज। यात्रा उत्सव काम से, आओगे कर देर। भोजन करने को तभी होगा बहुत अबेर। प्रात राश तो कीजिए, भरे धरे हैं थाल। बैठ सुखासन पर प्रिया, लो यह मधुर रसाल। प्रेम में गदगद होती, करती प्रेम अलाप। वह थी मनाती सुख जब, तब ही राम अपाप। सहज से नम्र कोमल प्रेमी, विनय धर्म सुकर्म के नेमी। मात गोद से शीस लगाए, बोले नीचे नयन झुकाए। जननी कष्ट कठोर है आता, सीता लक्ष्मण तुझ पर माता। खेद अहो है तुझे बताना, मुझको दंडक वन है जाना। 14 वर्ष मैं वन में रहूंगा, कष्ट सभी भी वहां सहूंगा। कंदमूल वन्य वस्तु खाने, वल्कल होंगे चीर बनाने। मृग चरम तो धार जटाए, कुंचित कोमल छोड़ लटाए। भूमि शैया पर होगा सोना, तिनके कंकड़ मान बिछोना। नीरस भोजन स्वाद विहीने, वनज वस्तु पर होंगे जीने। रसमय अशन सर्व माँ मेरी, मैंने तज दिए एक बेरी। सुखद आसन तजे सुख कारे, कुश कंटक के रहे सहारे। मुझे दो आज्ञा जननी प्यारी, वन गमन की करिए तैयारी। यौवराज भरत गुणी भाई, होगा सब जन को सुखदाई। मध्यम माँ है यह बताती, भूप आज्ञा है वह सुनाती। करो दया शुभ आशीष पाऊं, मैं अभी ही नगर से जाऊं। माता बातें सुनकर ऐसे, गिरी गिरे कटिलता जैसे। वज्रहता अशोक की डाली, शाख परशुहत कुसुमों वाली। बड़े कृपान कटा जो केला, त्यो भू पर वह पड़ी तदवेला। अचेत पड़ी तुरंत उठाई, सूत ने वह तत्काल बिठाई।
धूली धूसर थी वह तथा ही, धूल में लिटे हो घोड़ी यथा ही, उसके तन से धूल हटाई, आप राम ने शांत बनाई। फिर बोली वह दुखित होती, बहुत हिचकियां लेती रोती, मैंने नहीं था कभी सुख पाया, रहा सोत का कष्ट सवाया, सदा पति की सहती उदासी, बन रही मैं सौत की दासी, मेरा एक तू है सहारा, नयन का तारा प्राण प्यारा, सो अब तू है बिछड़ा जाता, जरित देह को दाह लगाता, पुत्र किसे कहो मैं कहूंगी, विरह वियोग कैसे सहूंगी, देख किसे मैं हर्षित रहूंगी, रात दिन तो रोती रहूंगी, हृदयहीन यथा हो जीना, मछली मरे जो जल विहीना, तड़प तड़प तथा मैं मरूंगी, तुझसे बिछड़ी प्राण हरूंगी, एक सहे दुख बंध्या नारी, सुत अभाव भाग्य की मारी, मेरे होंगे दुखड़े नाना, होकर बिछड़ गोद से जाना, मोहक मुखड़ा मधुर लुभाना, मिष्ट कथन कर जाना आना, हाव भाव भावुक शुभ प्यारे, मृदुल कोमल करम तुम्हारे, सिमर सिमर मम हिया फटेगा, कलेजा टुक टुक हुए कटेगा, क्षण क्षण होगा जीना भारी, काटेगी तन विरह कटारी, वज्रपात सी सुनकर बानी, कठोर कटु बनवास कहानी, हाय छाती फट नहीं जाती, मुझे मृत्यु क्यों नहीं आती, तब वियोग मैं देख न पाऊं, चाहती हूँ अभी मर जाऊं, भूतल में हो लीन समाऊं, जल में डूब न बाहर आऊं, व्रत नियम करके बहु तेरे, रात दिन जग कर भी घनेरे, क्या मैंने इस कारण पाला, तुझे मिलेगा देश निकाला, दारुण दुर्दिन देखे मैंने, वियोग वचन के वाण ये पहने, सहकर भी मैं हूं अब जीती, जीवन घड़ी ना मेरी बीती, देह वियोग अग्नि से मेरी, जल बनेगी राख की ढेरी, जो तू मेरा जीवन चाहे, वन में ले साथ बनाए, मैं हूं तेरी जननी माता, तू कहना यह क्यों ना निभाता, माता का है ऊंचा नाता, उसका कथन ना मोड़ा जाता, रोती यूं बहुविध बिल खाती, पल पल में थी मूर्छा खाती, राम राम कह डूबी जाती, विषम वेदना थी वह पाती, गदगद कंठ बनी थी रानी, आंखों में बरसता पानी, जीर्णा वृद्धा की तब काया, देखी कमल यथा कुमुलाया। जय श्री राम।